ह्यूमन हेल्थ चैनल में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर जेसी मिश्रा आपसे कुछ बात कर रहा था कि आकस्मिक स्वास्थ्य से संबंधित दुर्घटनाओं के बारे में। और उसमें से पहली दुर्घटना होती है जुकाम, कुराइज़ा, नज़ला, खांसी, जो टेम्परेचर के वेरिएशन से अगर हमारे शरीर का तापक्रम 10 डिग्री ऊपर या नीचे होता है तो हमारे शरीर में उस वक्त जो वेरिएशन का समय है वो एडजस्ट करने में हमारे शरीर को 90 सेकंड लगते हैं, 1.5 मिनट। यदि हम उस पीरियड को किसी तरह से शरीर को मौका दें, अपनी ह्यूमन बॉडी को मौका दें कि वो उसे एडजस्ट करने के टाइम में एक निश्चित पीरियड के लिए 90 सेकंड के लिए थोड़ा ठहर जाए और अगले नेक्स्ट स्टेप में जाने से पहले वो उसको उस कमज़ोर पीरियड में, जो रेजिस्टेंस के लिए कमज़ोर होता है, जो हमारे प्रतिरोधक क्षमता के लिए वो बहुत जोखिम भरा समय होता है 90 सेकंड का, वो 90 सेकंड का समय ही ऐसा है जिसमें वायरस, कोराइजा, राइनो वायरस, कोराइजा का वायरस और तरह तरह के क्लाइमेट में जो वायरस हैं वो टेम्परेचर के वेरिएशन के समय जो रेजिस्टेंस जिस समय डाउन है 90 सेकंड हमारे शरीर पर प्रभावी हो जाता है और हमें बीमार कर देता है। उससे हमें नज़ला, जुकाम, खांसी और आगे जाकर के यही कन्वर्ट होता जाता है रेजिस्टेंस। अगर और इसकी ज़्यादा आयु नहीं है, इस राइनो वायरस की या जुकाम की, कोराइजा की ज़्यादा आयु नहीं है। 72 घंटे में ये ऑटोमेटिकली सबसाइड हो जाता है अगर ये रिपीट ना हो तो। अगर इसकी साइकिल दोबारा रिपीट हो जाती है और हम बचाव नहीं कर पाते हैं तो ऐसी परिस्थिति में फिर हमारे साथ वो शरीर पर रिपीटेशन करके हफ्तों बना रहे, 15 दिन बना रहे और कभी कभी बहुत समय तक परेशान करता है। उससे बचने के लिए हमें 2 तरह की बातें ध्यान में रखनी है, 90 सेकंड देने हैं। एक तो हम जब ठंडी हवा के संपर्क में जाएं, 90 सेकंड्स का हम टाइम दें शरीर को कि हम थोड़े ठहरें, उसके बाद उसे चेंज आने में अपने बचाव में बॉडी जो है रेजिस्टेंस जिस समय कमज़ोर है उस समय हम उसे सपोर्ट दें कि हम टेम्परेचर एकदम चेंज न करें। 30 सेकंड के अंतराल से, वो 90 सेकंड के अंतराल से, 30 सेकंड 90 सेकंड के अंतराल से ही दूसरे क्लाइमेट में एंटर करें। अब वो पानी भी हो सकता है। जुकाम को बचाने का सबसे अच्छा तरीका मालूम क्या है? मैं आपको बताऊं, ये बड़ी विचित्र बात है कि हम लोग ध्यान नहीं देते। जब हम नहाने जाते हैं, कुछ लोगों को नहाने की आदत है, रोज़ नहाते हैं, कुछ लोग 3 दिन में नहाते हैं, कुछ लोग जब चाहते तब नहाते हैं। नहाना कोई ऐसा धार्मिक काम नहीं है, लेकिन शरीर की सफाई के लिए जब भी ज़रूरत पड़े नहाइए। और नहाने के लिए जब आप जाएं तो उस पानी का टेम्परेचर और बॉडी के टेम्परेचर का जो मेंटेनेंस है वो 90 सेकंड्स का है। आप जब जाएं तो अगर बहुत ज़्यादा परेशान है जुकाम से, कोराइजा आपको पर छोड़ नहीं रहा है, तो आप अपने मुंह में पानी भर लें जिस पानी से नहा रहे हैं, और उस पानी को भरने के बाद ही अपने शरीर पर पानी डालें। और 90 सेकंड्स का टाइम ये जो है ना, तो आपके तालू का और ऊपर से आपके शरीर पर जो पानी पड़ रहा है उसके टेम्परेचर को मेंटेन करने का टाइम मिल जाएगा। और आपके मेम्ब्रेनस जितना भी आइडिया जो टेम्परेचर वेरिएशन का बहुत जल्दी शिकार हो रहा है, नाक, श्वसन नली, गला, आँखें, और इन सब की मेंटेनेंस में अगर टेम्परेचर उसका मेंटेन कर गया आप पानी अंदर भर के, तो उसके बाद आप नहाएंगे तो 90% ये उम्मीद है कि आपको जुकाम नहीं होगा अगर आपने सही विधा अपना ली। ठंडे पानी से नहाते हैं, गर्म से नहाते हैं, जो भी वेरिएशन है आपका 10 नीचे का है या ऊपर है, शरीर से 10 डिग्री ऊपर का टेम्परेचर है या शरीर से 10 डिग्री नीचे का है, दोनों ही पोजीशन में आप मुंह में पानी भरें और उसके बाद नहाएं। आपको बार बार जुकाम होने से फुर्सत मिल जाएगी। जब भी सीज़न चेंज होता है, जब भी क्लाइमेट चेंज, हाँ, जो पॉल्यूशन आ रहा है आपका एयर पॉल्यूशन से, डस्ट से,
या दूसरे तरीके से अगर वो वायरस आपके अंदर आ रहा है तो वो तो उसके लिए तो अलग है, लेकिन आपके शरीर के वेरिएशन के टाइम पर जब रेजिस्टेंस कमज़ोर होता है तो वो वायरस आप पर नहीं छू पाएगा आपको, और आपको जुकाम होने से मुक्ति मिल जाएगी। आप एकदम ठंडे कमरे से, एसी कमरे से धूप में जाते हैं या धूप से बाहर आकर एसी कमरे में आते हैं, उस समय 90 सेकंड्स का टाइम आप दें बॉडी को। फिर आपके ऊपर ये जो कोराइजा है, नज़ला है, जुकाम है, राइनो वायरस है, दूसरे तरह की बैक्टीरिया हैं जो हमारे रेजिस्टेंस के कमज़ोर होने पर हम पर हावी होते हैं, वो गारंटी से नहीं होंगे। और ये स्वास्थ्य एक्सीडेंट आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम का है, जो आपके म्यूकस मेम्ब्रेन्स का है बॉडी के का, वो आप पर हावी नहीं हो पाएगा। ये निश्चित रूप से सत्य है। इसे करके देखिए, प्रयोग विधि में लाइए, और अगर नहीं होता है तो हमें आप संपर्क करें, हमारे साथ जुड़ें, चैनल के साथ जुड़ जाएं। हम आपके साथ लगातार आपकी मदद करेंगे और आप हमारी मदद करेंगे अपने प्रयोग विधि को बता करके। धन्यवाद।